सभी को जय हिंद। आई होप आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी से चल रही होगी। आज फिर हम बात करेंगे सीआरपीएफ एचसीएम एवं एएसआई स्टोनो के रिजल्ट को लेके। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी कैंडिडेट चैनल पर नए हैं, निवेदन है, अनुरोध है, अगर आपको लगता है कि आपका भाई आपके लिए कुछ बेहतर कर रहा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर सपोर्ट करिएगा। मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा कि मैं आपके लिए कुछ बेहतर कर रहा हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैं आप सभी को स्पष्ट ये बता दूं, इससे पूर्व वाले वीडियो में हमने आप सभी को यह बताया था कि आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। उसके क्रम में काफी अधिक संख्या में अभ्यर्थियों का प्रश्न यह बन रहा है, क्या सर जुलाई के लास्ट वीक में रिजल्ट आ जाएगा क्या? देखिए, आप सभी को बता दूं, सीआरपीएफ में विभागीय मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट का एग्जाम था जो संभवतः 24 जुलाई से प्रस्तावित था। अब उसका एग्जाम 13 जुलाई से स्टार्ट हो गया। ये ऐसे में एक प्रश्न यह भी बनता है, क्या जो विभागीय एग्जाम हो रहा है और जो हम लोगों का एग्जाम है उसका रिजल्ट एक साथ आएगा? क्या एक साथ टाइपिंग कंडक्ट कराया जाएगा? देखिए, एक चीज मैं बता दूं, अगर डेट पहले आई है, जो 24 जुलाई या 22 जुलाई जो प्रस्तावित था, अगर उसका डेट पहले आया है तो यह स्पष्ट प्रदर्शित करता है कि आपका टाइपिंग साथ में ही होने वाला है। अर्थात रिजल्ट आएगा या तो पहले आपका टाइपिंग कंडक्ट करा लिया जाएगा या विभागीय वालों को पहले करा लिया जाएगा, लेकिन पूर्ण चांसेज है, पूरी संभावना है कि सबसे पहले आपकी टाइपिंग कंडक्ट कराई जाएगी। अब भैया यह प्रश्न बनता है कि रिजल्ट कब आएगा? अगर 13 जुलाई से एग्जाम स्टार्ट हो गया तो स्पष्ट परिलक्षित हो रहा है कि जुलाई के लास्ट वीक तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा, या अधिकतम डिले होगा तो अगस्त के फर्स्ट वीक। इससे ज्यादा समय नहीं लगने वाला। मैं फिर से बता रहा हूं, जुलाई के लास्ट वीक या अगस्त के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। इससे ज्यादा समय नहीं लगने वाला। इस पे कमांड बनी कि नहीं, सबसे जरूरी यह है, क्योंकि आप तो शायद ऑनलाइन एग्जाम दिए थे, मैं एग्जाम दिया था ऑफलाइन। मेरे समय में एग्जाम होता था 200 नंबर का, मेरे 180 नंबर थे, परंतु मैं टाइपिंग क्लियर नहीं कर पाया, सिर्फ ओवर कॉन्फिडेंस में। मैं आपको बता दूं, बार बार इसलिए बताता हूं, कट ऑफ ज्यादा नहीं जाएगी, क्योंकि मेरे जैसे 180, 170, 160 पाने वाले अभ्यर्थी बहुत अधिक संख्या में बाहर हुए थे सिर्फ टाइपिंग की वजह से। मैं आपको यह भी बता दूं, अगर अगस्त के फर्स्ट वीक तक अधिकतम आपका रिजल्ट आ रहा है तो मान के लिए विद इन 15 डेज, 15 दिन के अंदर आपका टाइपिंग भी कंडक्ट करा लिया जाएगा, क्योंकि इनको अपने विभागीय जो एग्जाम प्रचलित है उसका भी टाइपिंग कराना है। ये आप जिसे हल्के में समझ रहे हैं ना, जब बगल में कट कट की आवाज चलती है, अगर आपकी एक्यूरेसी भी बहुत अच्छी रहती है तो वहां गड़बड़ हो जाता है। इसलिए अभ्यास बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप इस मिनिस्ट्रियल के एग्जाम में प्रतिभाग किए हैं तो संभवतः आप एसएससी के भी एग्जाम में प्रतिभाग करते होंगे, सीएचएसएल के, बीएसएफ के, या आगामी समय में जो भी प्रतियोगी परीक्षाएं आपकी लगी होंगी मिनिस्ट्रियल डिपार्टमेंट की, उसमें भी आप प्रतिभाग करेंगे तो आपको टाइपिंग जरूर करना चाहिए। मैं फिर से बता रहा हूं, आप स्वयं देखिएगा, टाइपिंग में बहुत अधिक संख्या में अभ्यर्थी बाहर होने वाले हैं और होते भी हैं। इसलिए इसमें कट ऑफ ज्यादा नहीं जाती। इसमें कट ऑफ मायने नहीं रखता, इसमें मायने यह रखता है कि आप टाइपिंग क्वालिफाइड हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। मैं फिर से आश्वस्त कर दूं, जुलाई के लास्ट वीक या अगस्त के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट आ जाएगा और पूरी संभावना है अगस्त में ही आपका टाइपिंग कंडक्ट करा लिया जाएगा। इसके अलावा अगर आपको मेडिकल में, इसके अलावा अगर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, इसके अलावा अगर टाइपिंग में कोई आपको समस्या आ रही है, जो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है, मैं आपके साथ साझा करूंगा, लेकिन इस अपेक्षा के साथ साझा करूंगा कि आपका नाम फाइनल चयन सूची में हो, क्योंकि जॉब बहुत बेहतरीन है, जॉब बहुत अच्छी है। इसलिए आप सभी से अंत में अनुरोध है, निवेदन है, भैया यह गोल्डन चांस आपके हाथ से नहीं जाना चाहिए। ऐसे अभ्यर्थी जो टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किए हैं, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप सभी ज्वाइन हो जाइएगा, क्योंकि उस टेलीग्राम चैनल पे सीआरपीएफ, एचसीएम एवं एएसआई के समथिंग 3 से 4 हजार अभ्यर्थी हैं। मैं चाहता हूं कि आप भी उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। इसलिए ज्वाइन कर लीजिए, कोई अपडेट या नोटिफिकेशन आएगा तो जरूरी नहीं कि मैं आपको वीडियो के माध्यम से अवगत कराऊं, मैं आपको जरिए टेलीग्राम चैनल भी अवगत करा सकता हूं। अगर आपको वहां से ज्वाइन करने में कोई प्रॉब्लम या समस्या आ रही है तो टेलीग्राम पे जाके सर्च करिएगा लेटेस्ट अपडेट बाय सुधाकर दुबे, आप वहां से भी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं कि सारे अभ्यर्थी एक प्लेटफॉर्म पे जुड़े रहे। दूसरी बात, अगर आपको भर्ती को लेके कोई भी इफ डाउट बट लग रहा है
तो आप निसंकोच कमेंट करिएगा। मैं फिर से बता रहा हूँ, कोई जुगाड़ उगाड़ नहीं चलता। अगर आपके दिमाग में यह नकारात्मकता चल रही है तो इसे हटा दीजिएगा। सिर्फ आपकी इसमें काम आएगी प्रैक्टिस। इस जुगाड़ उगाड़ वाला दिमाग से हटा दीजिएगा। इसलिए सभी से निवेदन है, अभी से ही प्रैक्टिस टाइपिंग में लग जाइए और जबरदस्त टाइपिंग करिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिए, जिससे सीआरपीएफ, एससीएम, एएसआई के सारे अभ्यर्थी एक प्लेटफॉर्म पे जुड़े रहें। तब तक के लिए जय हिंद।